हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज नई वीडियो लेकर मैं हाजिर हूँ जिसका नाम है कार रेस। कार रेस का मैंने कल टीज़र लॉन्च किया था, तो छोटा सा हिंट देता हूँ मैं टीज़र्स में। तो आपको, अगर आप में से किसी ने गेस कर लिया तो फिर वेरी गुड है। तो दोस्तों, इसको खोलते ना हमारे पास 4 ऑप्शन आती हैं, मतलब 4 कार्स की ऑप्शन आती हैं इस तरह, जिसमें से आपको एक कार चूज़ करनी होती है और एक कार आपके ओपोनेंट या आपके फ्रेंड ने चूज़ करनी होती है। ठीक है, ये दोनों ही कार बैटल करेंगी, बैटल नहीं रेस करेंगी। दोस्तों, अगर हम इसको खोलते हैं तो यहाँ पे आ जाता है हाउ टू प्ले। दोस्तों, आपको पता है कि हाउ टू प्ले मैं क्यों नहीं लिखता, और अगर आपको नहीं पता, आप नए हो, जाओ जाके पुरानी वीडियोस देखो और सब्सक्राइब कर देना चैनल को, तो पुरानी वीडियोस में आपको पता चल जाएगा। दोस्तों, इसको खोलने के बाद हमारा मेन बोर्ड आ जाता है जो कि है रेस ट्रैक। दोस्तों, यहाँ पे ही हमारी मेन रेस होगी। वो मेन रेस कहाँ से होगी और किधर से शुरू होगी वो आपको दिख जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, एक स्टार्ट है और एक फिनिश है। तो हमने अपनी 2 गाड़ियाँ, मैंने एग्जांपल के तौर पे कुछ भी लिए हैं, आप अपनी मनपसंद की ले सकते हैं। तो अपने ये जो 2 गाड़ियाँ हैं ना, जैसे ये मेरी, मैं इनको अपने स्टार्ट पे रख दूँगा। और एक कंडीशन एक होती है जिसकी वजह से ये कार्स चल पाएंगी। तो वो क्या है, उसको देखने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे स्टार्टिंग में रख दी हैं दोनों कार्स। अब मेरे पास एक डाइस है, डाइस ज़्यादा छोटा है बट डाइस है मेरे पास। अब इस डाइस को हमने फेंकना है, और जब तक 6 या फिर 1 नहीं आ जाता तब तक इसको तब तक हमने फेंक जाना है। अब जैसे यहाँ पे 5 आ गया, दोबारा फेंका, 5 आ गया, एक टर्न वाइज जैसे लूडो में होता है। अब समझ लो 6 आ गया, ठीक है, मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। तो मेरी थी येलो कार, तो मैं अपनी येलो कार को स्टार्ट लाइन से एक कदम आगे रख दूंगा, यानी कि मेरी जो वो शुरू हो चुकी है रेस, मैंने शुरू कर दिया अपना सफ़र। अब 6 दोबारा आ गया, तो अब मेरा ओपोनेंट, जो मेरा फ्रेंड ओपोनेंट, वो उसका भी आ गया, तो वो भी आ गया। अब येलो कार थी मेरी, तो मैं अब उसमें मेरा 1 आया, तो फिर मैं 1 कदम आगे चलूँगा, और इसका आया 6, तो ये 6 कदम आगे चलेगा। ठीक है, ये तो आपको पता होगा, लूडो आपने खेल लिया तो आपको पता होगा कैसे चलता है। सेम बस लूडो टाइप है ये, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब देख सकते हो दोस्तों, आप 6 पे पहुंच गए। दोस्तों, आपने ऐसे ही जाना है, एंड तक जाना है। ओके, अब यहाँ पे 2 एरोज़ हैं जो कि दूसरा ट्रैक बदलने को कहते हैं। वो मैं आपको बाद में बता दूंगा कौन से हैं। अभी मैं इसको फास्ट मोशन कर देता हूँ ताकि आप लोग आराम से देख सकें और जल्दी जल्दी मैं आपको बता सकूँ। देखा दोस्तों आपने, ये 2 एरोज़ हैं जो कि रेस ट्रैक बदलते हैं, ग्रीन से रेड पे और रेड से येलो पे। दोस्तों, जैसा आप देख सकते हैं, अब हम लास्ट में आ गए और मेरे 1 टर्न आ गया, तो मैं 1 से पहुंच गया रेस ट्रैक पे और मैं जीत गया, और मेरा जो ओपोनेंट है वो हार गया। दोस्तों, आपने भी सेम ऐसे ही खेलना है। मैंने फास्ट मोशन कर दिया था खेलते हुए, बिकॉज ज़्यादा वीडियो लंबी नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, इसको खेलने के बाद एक चीज़ ज़रूर याद रखना कि इसको संभाल के भी रखना है। और मैं आपको 2 एरोज़ एक बार फिर से दिखा देता हूँ। ये वाली एरो और ये वाली एरो है। आप देख सकते हैं ग्रीन से वो रेड की तरफ जा रही है, और इन्हीं एरोज़ पे हम जा सकते हैं, सिर्फ रेड पे, ठीक है, और कोई एरोज़ पे नहीं। और दोस्तों, ऐसे ही हमने इसको फोल्ड कर कर बहुत ही अच्छी तरीके से रख देना है ताकि हम फर्दर, यानी कि आगे भी हम खेल सकें, ख़राब ना हो जाए ये। तो हाँ, तो अब मैं थोड़ा फास्ट मोशन करके दिखा देता हूँ कि ऑल सारी लुक कैसी आती है और कैसी गाड़ी हैं अलग अलग टाइप के कलर्स की। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी ये गेम कमेंट करके ज़रूर बताना। इस वीडियो को लाइक कर देना, और मेरे जल्दी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं, तो हमने भी 100 सब्सक्राइबर्स कर लेने हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना ताकि आपको अलग अलग गेम्स आते रहें। तो ड्रैगन बॉल जी की गेम भी है, वो भी आने वाली है, और एक न्यू टाइप की गेम भी आने वाली है।